हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू आवर चैनल इन्वेट फैक्ट्स। दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि आप 2 मील से ज़्यादा दूर से ब्लू व्हेल के दिल की धड़कन सुन सकते हैं। ब्लू व्हेल धरती पर सबसे बड़ा जानवर है। इसका दिल एक छोटी कार के आकार का होता है और इसका वजन लगभग 1300 पाउंड होता है। जब यह धड़कता है तो आवाज़ पानी में फैलती है, जिससे इसे काफ़ी दूर से भी सुना जा सकता है। ब्लू व्हेल समुद्र में रहती है, जहां आवाज़ हवा की तुलना में ज़्यादा दूर तक जाती है। ऐसा इसलिए है क्योंकि पानी हवा से ज़्यादा घना होता है, जिससे ध्वनि तरंगे ज़्यादा कुशलता से आगे बढ़ पाती है। ब्लू व्हेल को अपने विशाल शरीर में रक्त पंप करने के लिए इतने शक्तिशाली दिल की ज़रूरत होती है। कल्पना करें कि आप पानी के नीचे हैं और एक धीमी गहरी धुड़कन सुनाई दे रही है। यह ब्लू व्हेल के दिल की आवाज़ है। यह हर 10 सेकेंड में एक बार धड़कता है, जो मानव हृदय की तुलना में बहुत धीमी है। यह आश्चर्यजनक तथ्य दिखाता है कि ब्लू व्हेल कितनी अविश्वसनीय और अनोखी है। वे समुद्री के सौम्य विशाल काय जीव है और उनके दिल की धड़कन उनके विशाल आकार और ताकत की याद दिलाती है। तो अगली बार जब आप समुद्र के बारे में सोचें तो याद रखें कि कहीं बाहर एक ब्लू व्हेल का दिल धड़क रहा है, और अगर आप ध्यान से सुने तो शायद आप उसे सुन पाए। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें एंड फ्रेंड फैमिली मेंबर के साथ जरूर शेयर करें। धन्यवाद।